चक्रवात बुरेवी की शुक्रवार दोपहर तक तिरुवनंतपुरम तट से टकराने की संभावना है। तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, पठानमथिट्टा, अलाप्पझा, कोट्टायम, इडुक्की और एर्नाकुलम में भारी बारिश की भविष्यवाणी की गई है। रिपोर्ट है कि इन जिलों में से 3 से 5 दिसंबर तक भारी बारिश हो सकती है। तिरुवनंतपुरम में लोग आपातकालीन स्थिति में कंट्रोल रूम नंबर 1077 पर कॉल करके जिला प्रशासन से मदद मांग सकते हैं। बता दें कि चेन्नई और डेल्टा जिलों सहित तमिलनाडु के कई हिस्सों में हल्की से भारी बरसात देखने को मिली है। बताया जाता है कि चक्रवात बुरेवी गुरुवार की रात रामनाथपुरम के पास स्थित बना हुआ है। हालांकि यहां तक पहुंचते पहुंचते ये काफी कमजोर हो गया है।